अस्सलाम वालेकुम, शाज इलेक्ट्रॉनिक्स। आज हम एक प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। ये आपके सोलर को साफ़ सुथरा कर देगा, चमकदार कर देगा कम पानी में। वैसे तो सोलर लोग धोते हैं लेकिन पानी बहुत ज़्यादा लगता है, तो मेरी रिकमेंडेशन है कि आप जब भी सोलर प्लेटें धोएं एक प्रेशर गन ले लें, आप एक कार्चर ले लें, उससे धोएं। टोटल वालों का कार्चर है, ये 1500 वाट का है, 100 बार इसका प्रेशर है, ये तकरीबन 1450 PSI। इसका पाइप भी बड़ा हैवी है, ये इसका सेक्शन पाइप है। अहम चीज़ है ये फ़िल्टर लाजमी लगाएंगे, मोटर आपकी जलने का ख़तरा हो जाता है। ये इसकी गन है, ये देखें इसका लुक देखें, कितना प्यारा लुक है इसका। इसमें यहाँ प्रेशर का मीटर दिया हुआ है, ऑन ऑफ का स्विच है। हमेशा कोशिश करें पानी यहाँ पे ना लगे।